Hi students, we all are meeting today for the course sheet revised format. ICAI ka pehle kuch aur format tha, but now you must be aware that institute has launched a new format of course sheet. So we are here to discuss that format completely in detail, along with uska jo ICWA ke jo cost accounting standards hain, uske saath kaise conflict hai, so everything that is there. Now, institute ne ek achha kaam kiya ki उन लोगों ने न्यू कॉस्ट शीट का जो फॉर्मेट है वो इंट्रोड्यूस किया ताकि उसके अंदर अभी कोई कॉन्ट्रोवर्सी वो ना रहे. बट देन व्हेन इट वाज लॉन्च वी वर वेटिंग फॉर सम क्लैरिफिकेशंस टू कम आउट बाय द इंस्टीट्यूट, बट इट हैज़ नॉट कम आउट. सो इफ इट हैज़ नॉट कम आउट, नाउ वी आर गोइंग टू बी स्टिकिंग टू द सेम फॉर्मेट जो ICAI ने वो इंट्रोड्यूस किया है इन द न्यू मॉड्यूल्स. आई थिंक विद पैसेज ऑफ टाइम फ्यू रिविजन्स विल बी मेड एज आई विल बी ट्राइंग टू ब्रीफ यू इन दिस एंटायर लेक्चर. ओके, सो this is cost sheet new. So if in exams they are going to be asking you cost sheet, aap is cheez ko adhere kariyega. And apart from that, is cheez ka impact baki chapters par kaise hoga wo bhi mere khayal se aapko dheere dheere samajh mein aana start ho jayega. Theek hai, to hum log start kar lete hain. Pehle aapko ek normal cost sheet jo pehle wala hai, that I'll try to say. And then we'll shift our focus to the new cost sheet. Okay, that also we'll try to do the details as much as possible. Okay, to suni. Apart from that, this you can also find on my website, that is www.ajnext.com. वहाँ पे आप courses के अंदर जाएंगे, वहाँ पे आप CA Inter के अंदर जाएंगे, तो नीचे आपको files वो मिल जाएगा. उसके नीचे you can download this entire chapter, जहाँ पे वो वाला question भी होगा that we are going to be solving after this. ठीक है? So let's start. तो सुनिए, सबसे पहले in this case you have direct material consumed. ये पुरानी वाली कॉशी, ठीक है? So थोड़ी time के लिए I'm deleting this part. So you have direct material, फिर उसके बाद direct labour, उसके बाद direct expenses, उसके बाद आ जाता है आपका prime cost. Okay, उसके बाद add factory overheads. Factory overheads एक बार add कर देंगे. कई लोग इसको gross works cost करके बोल देते थे. उसके बाद यहाँ पर आपका क्या एडजस्ट होता था, WIP स्टॉक. सो ऐड ओपनिंग स्टॉक ऑफ WIP, लेस इन दिस केस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ WIP. एक बार ये हो जाएगा, फिर उसके बाद यहाँ पर क्या आ जाता था, नेट फैक्ट्री कॉस्ट. पहले जब कॉस्ट शीट आपको तो वो सिखाते थे, हम लोग बोल देते थे अगर आपको इंडियन प्रिंसिपल्स फॉलो करने हैं तो आप एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड जो है आप इधर डालिएगा. दिस विल बी नथिंग बट योर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन. Cost of production in this particular case, add. Add जो है in this case यहां पर will be add opening stock of finished goods. उसके बाद आ जाता था less closing stock of finished goods. Once this is done, तो यहां पर आ जाएगा आपका cost of goods sold. I think everybody can recollect also. उसके बाद आ जाता था add S&D. अगर हम लोग कॉस्टिंग आउटसाइड इंडिया का बात कर लेते थे तो एडमिन जो है S&D के साथ ही चला जाता था. दिस विल बी कॉस्ट ऑफ सेल्स. उसके बाद एड प्रॉफिट, गेट सेल्स. एक तो एक चीज हमेशा वो याद रखना, कॉस्ट शीट का मेन पर्पस इज टू नो योर कॉस्ट, ताकि अगर कॉस्ट ज्यादा है यू कैन कंट्रोल, यू कैन ट्राई टू फाइंड आउट द एरियाज इन विच योर कॉस्ट इज मोर. तो अगर आप कॉस्ट शीट यहां तक भी बनाएंगे, दैट इज कॉस्ट ऑफ सेल्स, दैट इज ऑल परफेक्ट ओनली. This is not a requirement as such. Okay. Now, जैसे आप लोग के accounting standards हैं, वैसे cost accounting standards भी होते हैं. So, keeping that thing in mind, I guess ICAI has launched that new format. थोड़ा सा mess up वो हुआ है, but till the time ICAI gives us a new format, we are going to be sticking to the same format जो यहाँ पर है. So, when we discuss now, we will also try to discuss कि how this thing is not completely on lines of कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड. जो लोग ICWA वो कर रहे हैं उन लोग के लिए भी ये वाला जो लेक्चर है तो वो रेलेवेंट ही होगा. सुन, लेट्स स्टार्ट. अभी न्यू फॉर्मेट के अंदर सबसे पहले जो एक बहुत बड़ा चेंज है, उन लोगों ने क्या बोल दिया है कि ना एडमिनिस्ट्रेशन को हम लोग दो पार्ट्स के अंदर बाइफरकेट वो कर लेते हैं. कौन से दो पार्ट्स? ये लोग बोलते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स विच आर रिलेटेड टू प्रोडक्शन वो इधर ही रहेगा, लेकिन दूसरा एक एडमिनिस्ट्रेशन विच इज जनरल वो जो है वो आपके S&D के साथ चला जाएगा. तो आपका बेसिकली ये एक चीज का फर्क है, प्लस मेनी अदर थिंग्स विल आल्सो बी कमिंग.
लेकिन ये एक फर्क तो है ही है. तो अभी मैं क्या करने जा रहा हूं, आई विल इनकॉर्पोरेट दिस इन द न्यू फॉर्मेट एंड वट एवर आर द चेंजेस दैट वी विल स्टार्ट टू डू. ओके, तो सुनो, नाउ आई एम कमिंग बैक टू आर न्यू फॉर्मेट ऑफ कॉस्ट शीट. ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट अवे विद द न्यू फॉर्मेट ऑफ कॉस्ट शीट. नाउ ये वाला जो आपका फॉर्मेट है, दिस इज ऑल इंक्लूसिव फॉर्मेट. आईसी ने एक अच्छा काम किया कि जो भी कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वन के अंदर जो भी टर्म्स थी, जो भी एग्जाम्पल्स हैं, उन लोगों ने सब इसके ना इंक्लूड वो कर दिया है. एज आई टोल्ड कि कई चीज़ें आर नॉट एट द सेम बेस एज योर कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, लेकिन फॉर द टाइमिंग वी आर ओनली जस्ट ट्राइंग टू फोकस कि आपको आपके सी ए एग्जाम्स के अंदर क्या करना है. ठीक है, तो सुनिए, तो आपके न्यू फॉर्मेट के हिसाब से सबसे पहले यहाँ पर अभी भी आता है डायरेक्ट मटीरियल कंज्यूम्ड. डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम्ड कैसे आएगा, सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल जो भी है आप इधर लिख सकते हो, और आप अभी मेरे साथ ही तो वो लिखना स्टार्ट कर दो. ठीक है, सो डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम्ड फर्स्ट थिंग, ओपनिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल ऑब्वियसली यहां पर, और क्या आ जाएगा बॉस, परचेजेस, जो पहले भी आता था मेरे ख्याल से. नाउ जब आप रॉ मटेरियल परचेज करोगे आपको उसके ऊपर जीएसटी शायद पे करना पड़ेगा टू द सप्लायर, तो यहां पर आई एम गोइंग टू बी राइटिंग इंक्लूडिंग जीएसटी. ठीक है, दिस इज वन थिंग. फिर उसके बाद यहां पर ऑब्वियसली एनी एक्सपेंस दैट इज इनकर्ड टू ब्रिंग द गुड्स टू द फैक्ट्री गेट विल बी ट्रीटेड एज पार्ट ऑफ परचेज कॉस्ट. ये चीज शायद हम लोगों ने स्टॉक वैल्यूएशन के चैप्टर के अंदर भी किया हुआ है, कैरेज इनवर्ड्स होगा, शिपिंग चार्जेस होगा, ऑल दोस पर्टिकुलर थिंग्स. ठीक है, एनी एक्सपेंसिस इनकर्ड फॉर परचेजेस, सो आई विल जस्ट राइट डाउन प्लस एक्सपेंसिस इनकर्ड फॉर परचेजेस. अब एक चीज जरा वो सोचना, आप लोगों ने रॉ मटेरियल परचेज किया उसके ऊपर जीएसटी पे किया रहेगा, लेकिन दिस रॉ मटेरियल यू विल पे, सॉरी, दिस रॉ मटेरियल यू विल यूज फॉर योर फिनिश गुड्स. वेन एवर यू विल यूज इट फॉर योर फिनिश गुड्स, जब आपका फिनिश गुड्स बिकेगा तो आपको भी जीएसटी कलेक्ट करके पे करना पड़ेगा. जब आप जीएसटी कलेक्ट करके पे करोगे तो ये जीएसटी का आपको तब सेट ऑफ मिल जाएगा. आई होप एवरीबडी नोज द मीनिंग ऑफ दिस. ठीक है, तो अगर आपको जीएसटी का सेट ऑफ मिल जाता है, क्योंकि हर चीज के ऊपर शायद जीएसटी का बेनिफिट नहीं मिलता है. एग्जांपल, अभी जैसे अगर आप कुछ खाना खरीदते हो, आप रेस्टोरेंट के अंदर जाते हो, तो उस चीज का अपने को जीएसटी का क्रेडिट वो नहीं मिलता है. लेकिन लेट्स स्टिक टू से अ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, आपको रॉ मटेरियल्स के ऊपर जीएसटी का क्रेडिट तो मिल ही जाएगा मोस्टली. तो अगर आपको जीएसटी का क्रेडिट मिल जाएगा, जितना भी आपको जो क्रेडिट है वो मिल जाएगा, वो वाला चीज यहां से लेस हो जाएगा. ठीक है, सो लेस जीएसटी क्रेडिट दैट यू विल बी गेटिंग. ठीक है, सो ओपनिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल, एड परचेजेस ऑफ रॉ मटेरियल इंक्लूडिंग जीएसटी, एड एक्सपेंस ऑन परचेजेस, लेस जीएसटी क्रेडिट. तो याद रखना, इन दोनों का इफेक्ट अल्टीमेटली, अगर आपको जीएसटी मिल जाएगा उसका क्रेडिट जो है अगर आपको, तो वो मिल जाएगा. तो अगर आप लोगों ने उसको नहीं भी लिखा तो भी वो चली जाएगा, लेकिन अगर उसका जीएसटी क्रेडिट आप लोगों को नहीं मिलता है, देन ऑब्वियसली वो वाला चीज विल रिमेन ओवर हियर, क्योंकि फिर यहां पर जो अमाउंट आएगा दैट विल बी निल, तो ऑटोमेटिकली फिर वो वहां पर रहेगा. ठीक है, आगे चलते हैं. लेस यहां पर आ जाएगा एक और चीज, लॉस ऑफ रॉ मटीरियल बिफोर प्रोडक्शन. रॉ मटेरियल सपोज वो खराब हो गया, वो जल गया, अप इन सो ऑन वगैरह, तो वो कंज्यूम नहीं हुआ, तो ऑब्वियसली वो लेस हो जाएगा. ठीक है, इसके बाद यहां पे आ जाएगा लेस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ रॉ मटेरियल. ठीक है, बस वंस यू डू दिस पर्टिकुलर थिंग, दिस इज ऑल डन. तो दिस इज योर डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम. ठीक है, तो ये तुम्हारा फर्स्ट अभी नया चीज है, आप लोग अभी ये वाला फॉर्मेट याद रखना. तो डायरेक्ट मटेरियल कंज्यूम जो पहले था, दिस इज ऑलमोस्ट ऑन लाइंस ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग. इनफैक्ट यहां पर तो कोई भी चेंज नहीं है. ठीक है, तो ये वही चीज है जो पहले भी था. डायरेक्ट लेबर, अभी डायरेक्ट लेबर के अंदर ना एक छोटा सा चेंज है. नाउ डायरेक्ट लेबर एज पर द न्यू फॉर्मेट विल ओनली मीन मनी इनकर्ड फॉर आर वर्कर्स हु आर वर्किंग इन आर फैक्ट्री. कोई अगर आपका टेम्पररी वर्कर है, कोई एक स्पेसिफिक जॉब के लिए ही आया है, सपोज मेरे को कुछ एक काम मिला, उस काम के ऊपर मेरे वर्कर लोग तो काम कर ही लेंगे, लेकिन उसके अंदर थोड़ा सा काम है विच माई वर्कर्स कैन नॉट डू ओनली. तो अभी ऐसा जो काम है वो करने के लिए मैंने बाहर से एक बंदा बुलाया. सच वर्कर्स माइट बी कॉल्ड एज जॉब वर्कर्स. वो वाला चीज डायरेक्ट लेबर के अंदर नहीं आएगा. वो किधर आएगा थोड़ी देर के बाद आपको पता चल जाएगा, लेकिन वो यहां पर तो नहीं आएगा. ठीक है, सो डायरेक्ट लेबर, डायरेक्ट लेबर के अंदर ऑब्वियसली क्या क्या आ जाएगा, वेजेस, डब्ल्यू मीन्स वेजेस एंड सैलरीज टू योर फैक्ट्री वर्कर्स, वो आ जाएगा सबसे पहले.
फिर उसके बाद आपका जो सेकंड चीज है यहां पर आ जाएगा अलाउंसेस एंड बोनस. मेरे ख्याल से ये हेल्से रोवन उसके हिसाब से जो भी तो वो बोनस है वो आ जाएंगे. अलाउंसेस द ट्रांसपोर्ट अलाउंस फूड अलाउंस वो सब कुछ यहां पर वो आ जाएगा. एक बार वो हो जाएगा उसके बाद यहां पर अगर कुछ पेमेंट है फॉर ओवर टाइम ऑब्वियसली वो वाला चीज भी आ जाएगा. एक और चीज जो हम लोगों ने लेबर कॉस्टिंग के शायद लास्ट 3-4 क्वेश्चंस के अंदर किया था सी टू सी के कंसेप्ट के अंदर आया था. दिस इज एम्प्लॉयर्स कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स कोई बोल सकता है पीएफ एंड ईएसआई योर एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस स्कीम जिसको आईसीएआई ईएसआईएस बोलता है एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस स्कीम्स और कुछ नहीं है. ओके सो दैट थिंग विल बी कमिंग. अपार्ट फ्रॉम दैट कोई भी और बेनिफिट दैट द वर्कर्स आर एंटाइटल्ड टू अगर लीव पे है ऑल दोस पर्टिकुलर थिंग्स कुछ अगर उनको सपोज खाना वी गिव एट अ सब्सिडाइज रेट तो जो सी टू सी का फंडा है वो इधर आ जाएगा बेसिकली. ठीक है तो ये सब जो है एनी अदर बेनिफिट दैट द एम्प्लॉय विल बी गेटिंग बिकॉज ऑफ अस ऑल दोस पर्टिकुलर थिंग्स विल कम ओवर हियर. इन अदर वर्ड्स यहाँ पे जो हम लोगों ने लेबर कॉस्टिंग के अंदर लास्ट 3 या 4 क्वेश्चन के अंदर सी टू सी करके कंसेप्ट निकाला था दैट एंटायर कंसेप्ट विल बी कमिंग ओवर हियर. सपोज ऐसा भी हो सकता है दैट द वर्कर्स आर गेटिंग से सम काइंड ऑफ द लीव ट्रैवल अलाउंस ताकि दे कैन टेक देयर फैमिली अलॉन्ग्स. ओके तो अगर कुछ वैसा है वो भी यहां पर आ जाएगा एनीथिंग लाइक दैट. ठीक है चलिए ये हो गया डायरेक्ट मटेरियल ये हो गया डायरेक्ट लेबर. उसके बाद डायरेक्ट एक्सपेंसेस. अभी ये एक हेड है ना जो एक्चुअली हमेशा खाली ही रहा. पीपल डिड नॉट नो इनफैक्ट इवन इन क्लास भी उसमें से इनकी कुछ भी चीज को आप डायरेक्ट एक्सपेंसेस मत मानो जब तक वो दिया नहीं रहता कि वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस है. लेकिन अभी ICAI क्या बोल देता है कि एनी एक्सपेंस विच इज स्पेसिफिकली इनकर्ड फॉर अ जॉब और कलेक्शन ऑफ जॉब्स शुड बी कमिंग एज पार्ट ऑफ डायरेक्ट एक्सपेंसिस. उन लोगों ने काफी ज्यादा एग्जाम्पल्स वो दिए हैं दैट यू ऑल हैव टू रिमेंबर. ओके तो सबसे पहले आई थिंक दिस इज वन फेमस एग्जाम्पल जो हम लोगों ने भी क्लास के अंदर तो वो पढ़ा होगा रॉयल्टी पेड और रॉयल्टी पेबल ऑन द गुड्स दैट यू ऑल वर मेकिंग बिफोर. ठीक है तो आई गेस दैट वी ऑल नो. ओके तो अगर आपका जो रॉयल्टी है दैट इज बेस्ड अपॉन प्रोडक्शन तो ऑब्वियसली वो इधर आएगा. एक कंडीशन याद रखना डीएम डीएल एंड डीई आर ऑलवेज प्रोडक्शन बेस्ड एक्सपेंसेस सो एवरीथिंग हैज टू बी लिंक्ड टू प्रोडक्शन. सेकंड ये चीज मैंने आपको थोड़ी देर पहले बोला कि वो डायरेक्ट लेबर के अंदर नहीं आएगा क्योंकि वो इधर आएगा. वेजेस एंड सैलरीज मैं रेड के अंदर तो वो लिख रहा हूं ताकि वो याद रहे. वेजेस एंड सैलरीज टू जॉब वर्कर्स. अभी जॉब वर्कर्स कौन होते हैं भाई एज आई टोल्ड दीज आर नॉट रेगुलर एम्प्लॉयज ऑफ द कंपनी. ओके कोई एक काम आया जो काम आया शायद वो मेरे रेगुलर वर्कर्स नहीं कर सकते. शायद मैंने वो काम किसी को आउटसोर्स किया वो एक एग्जाम्पल वो हो सकता है या फिर मैंने कोई एक स्पेशल बंदे को बोला. आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल वो देता हूँ. अभी हम लोग माइक्स वगैरह यूज़ करते हैं ठीक है अभी हमारे माइक्स खराब वगैरह भी वो होते रहते हैं. माय नॉर्मल ऑफिस एम्प्लॉई कैन नॉट रिपेयर सच माइक्स. ओके सो देयरफॉर देन व्हाट डू वी डू वी हैव अ स्पेशलाइज्ड गाय उसकी एक दुकान है पार्ट टाइम तो वो हमारे पास वो आता है वंस इन अ मंथ एनी रिपेयर्स अ माइक्स. ओके नाउ एज पर दिस न्यू फॉर्मैट ये वाला जो चीज़ है दीज आर जॉब वर्कर्स जो बंदा स्पेशली कोई काम के लिए आ रहा है. ओके बस वो काम करेगा और वो निकल जाएगा एंड यू विल पे हिम फॉर दैट पर्टिकुलर थिंग. सच गाइज विल बी कॉल्ड एज जॉब. उनको जो भी पेमेंट जाएगा तो वो इसी हेड के अंदर आ जाएगा. ठीक है आगे नेक्स्ट थिंग हायरिंग चार्जेस पेड फॉर स्पेसिफिक इक्विपमेंट. आई गेस ये चीज बहुत ऑब्वियस है ये शायद हमारे क्वेश्चन के अंदर भी आया हुआ था. आप कॉशीट का अपना शायद 3rd या 4th क्वेश्चन तो वो देखोगे वहां पे था कि स्पेशल इक्विपमेंट हायर चार्जेस. तो अगर सपोज आपके पास कोई क्वेश्चन नंबर 5 होगा शायद करेक्ट. तो अगर आपके पास यहां पर कोई जॉब है कोई जॉब वो आया अभी वो करने के लिए आपको एक इक्विपमेंट हायर करना पड़ा. ओके तो उसका यहां पर जो हायरिंग चार्जेस है वो इधर आ जाएगा क्योंकि वो एक स्पेसिफिक कॉस्ट है. ठीक है सेम वे फ्यूज कॉस्ट विच आर स्पेसिफिक इन नेचर विल कम ओवर हियर. ओके तो याद रखना यहां पर वही सारे कॉस्ट आते हैं विच आर स्पेसिफिक टू द जॉब. तो यहां पर आप लोग लिख के रखिए जैसे वो मैंने लिखा है दैट दीज आर स्पेसिफिक कॉस्ट. तो नेक्स्ट वाला एक सिमिलर चीज ही है एंड दैट इज कॉस्ट फॉर स्पेसिफिक डिजाइन और ड्रॉइंग्स. नाउ सपोज आपको एक जॉब आया
उसके लिए आप लोगों को सपोज यहाँ पे कुछ डिजाइनिंग वगैरह तो वो करवाना है. फॉर अ स्मॉल एग्जांपल, एक बंदा आता है वो बोलता है मेरे को ना फोन एक रेगुलर शेप के ना तो वो चाहिए नहीं, मेरे को एक फोन चाहिए जो बिल्कुल गोल मटोल होएगा. ओके, आई वांटेड लाइक अ बॉल. ओके, अभी उसके लिए शायद मेरे को कोई बंदे तो वो रखने पड़ेंगे हु विल डिजाइन कि फोन के अंदर कोई चीज कहां पर वो किधर जाएगी. ऑल दोज पर्टिकुलर थिंग्स विल बी कमिंग ओवर हियर बिकॉज दैट इज इन रिलेशन टू अ स्पेसिफिक जॉब. ठीक है, आगे यहां पर कॉस्ट फॉर अ स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर. नाउ सपोज अगेन द सेम एग्जांपल कि वो जो फोन है वो डिजाइन होगा, लेकिन आपको उसके लिए ना शायद आपको कोई थ्री डायमेंशनल कोई सॉफ्टवेयर वगैरह तो वो खरीदने पड़ेंगे. सो अगेन दैट इज अ स्पेसिफिक कॉस्ट जो इधर ही आ जाएगा. ठीक है, अभी आगे चलते हैं. आगे यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज, शायद अगर ये वाला हमारे पास कॉशीट नहीं होता हम लोग उसको फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर भी डाल सकते थे, लेकिन अभी एक स्पेसिफिक हेड तो वो दे ही दिया है. तो कुछ भी पावर एंड फ्यूल अगर वो लगेगा से टू रन द मशीन्स, ऑल दोज थिंग्स विल बी कमिंग एज पार्ट ऑफ डायरेक्ट एक्सपेंसिस. आई थिंक ICWA और ICA का लॉजिक इस चीज के अंदर वो यही है कि पावर इज इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायर्ड टू रन द मशीन्स, और आप शायद कुछ कैलकुलेशन के साथ एक्यूरेटली पता कर सकते हो कि हर जॉब के लिए पावर कॉस्ट कितना लगता होगा. और मशीन्स रन करते हो तो मेरे ख्याल से आपको एक क्रूड आइडिया तो आ जाएगा कि आपका फ्यूल स्पेसिफिकली इतने टाइम के लिए कितना लगता होगा. एग्जांपल, आपकी कार अगर वो चल रही है, अगर वो 10 किलोमीटर के लिए तो वो चलेगी, आपको अप्रॉक्सीमेटली तो पता चल जाएगा कि कार का एवरेज कितना होता है और फ्यूल कॉस्ट कितना होता है. तो यू विल बी एबल टू फाइंड आउट दैट थिंग. ठीक है, तो पावर एंड फ्यूल कभी आया इट हैज टू बी पार्ट ऑफ योर विच कॉस्ट बॉस डायरेक्ट एक्सपेंसिस. ठीक है, चलिए ये आगे तो वो हो गया. आगे इंपॉर्टेंट थिंग यहां पे आ जाएगा, अमोर्टाइज कॉस्ट ऑफ मोल्ड्स. अभी इन दिस केस मोल्ड्स क्या होते हैं, एग्जांपल के तौर पे अभी मोल्ड्स यू मस्ट बी नोइंग ऑल्सो, सपोज जब ये वो मूर्ति वगैरह तो वो बनती है. ओके, तो ये लोग क्या करते हैं, सीमेंट को मोल्ड के अंदर वो डाल देते हैं और फिर उसको तो दबा देते हैं. ओके, तीन चार दिन के बाद व्हेन दे ऑल तो वो रिमूव इट, एट दैट पर्टिकुलर टाइम वो मूर्ति इज ऑल रेडी, उसके बाद बस पेंटिंग का काम रहता है. ओके, अभी जरा सोचो, अभी कोई एक बंदा अपने पास आया. ओके, वो अपने को बोलते हैं अपने को ऐसे डिजाइन की तो वो मूर्ति चाहिए. शायद मैं हर मूर्ति के लिए एक अलग अलग मोल्ड तो नहीं बनाऊंगा, लेकिन अगर मैं सपोज मेरे को 15 मूर्तियों का ऑर्डर आया, मैं उन 15 मूर्तीज के लिए मेरे ख्याल से एक मोल्ड बनाऊंगा और फिर उसके अंदर एक एक करके, सपोज एक मूर्ति वो तीन चार दिन के बाद तो वो रेडी होगी तो उसको निकाल के फिर वो दूसरी मूर्ति अप एंड सो ऑन. तो मोल्ड बिकम्स अ स्पेसिफिक कॉस्ट इन रिलेशन टू अ जॉब दैट यू विल बी गेटिंग. सो देयरफॉर ICAI क्या बोलता है, जो भी मोल्ड का कॉस्ट है, ओके, अगर सपोज वो एक साल तक ही रहेगा तो पूरा का पूरा कॉस्ट यहीं पर तो वो आ जाएगा. सपोज जॉब जो है 2 साल तक वो चलेगा, सो देयरफॉर फिर आप उसको अमोर्टाइज कर दो. ओके, देन यू रिकॉग्नाइज इट ओवर द 2 years, मतलब एवरी ईयर हाफ विल कम. ऐसा थिंग यू विल सी इन आवर क्वेश्चंस आल्सो. वैसे ठीक है, आगे जॉब प्रोसेसिंग कॉस्ट. सपोज आपको जॉब कंप्लीट करने के लिए किसी को कुछ प्रोसेसिंग चार्जेस वगैरह तो वो देने हैं, कोई गवर्नमेंट के चार्जेस हैं, दोज पर्टिकुलर थिंग्स विल कम ओवर हियर. लास्टली अभी ये चीज उन लोगों ने ब्लैंक वो छोड़ ही दिया है, एनी अदर एक्सपेंसेस विच आर डायरेक्टली रिलेटेड टू द जॉब्स. ठीक है, ऑल दोज पर्टिकुलर थिंग्स विल कम ओवर हियर. ओके, सो अदर डायरेक्टली रिलेटेड एक्सपेंसेस. याद रखना मोस्टली हम लोग मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के बारे में ही बात करें, लेकिन अगर सर्विस इंडस्ट्री है तो गुड्स के बदले में सर्विसेज विल कम. सो एनी एक्सपेंसेस विच आर डायरेक्टली रिलेटेड टू प्रोड्यूसिंग द गुड्स और प्रोवाइडिंग द सर्विसेज. ओके, आपका फॉर्मेट जो मैंने वेबसाइट के ऊपर वो डाले वहां पे भी ऑल हैव रिटन दिस पर्टिकुलर थिंग, ईदर प्रोडक्शन ऑफ गुड्स और प्रोविजन ऑफ सर्विसेज. ठीक है, तो आपका डायरेक्ट एक्सपेंसेस वाला बेटा अभी जो फॉर्मेट है ना, दैट इज नॉट स्मॉल नाउ, दैट इज अ वेरी बिग फॉर्मेट. ट्राई टू रिमेंबर दैट पर्टिकुलर फॉर्मेट. ठीक है, ये वाला चीज हो गया. तो जैसे पहले तुम्हारा प्राइम कॉस्ट था, आज भी बेटा प्राइम कॉस्ट तो वही है. ठीक है, तो अभी तक कुछ बहुत ज्यादा चीजें नहीं बदला है. तो दिस इज योर फर्स्ट हेड, दैट इज प्राइम कॉस्ट. फर्स्ट सब टोटल दैट यू आर गेटिंग इज ऑफ प्राइम कॉस्ट. ठीक है, अभी आगे चल लेते हैं. आगे एड फैक्ट्री ओवरहेड्स. अभी याद रखना फैक्ट्री ओवरहेड्स, इवन ICWA अपने कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के अंदर बोल देता है कि बॉस फैक्ट्री ओवरहेड्स कैन बी ईदर कॉल्ड एज प्रोडक्शन ओवरहेड्स, कैन ईदर बी कॉल्ड एज वर्क्स ओवरहेड्स,
कैन ईदर बी कॉल्ड एज मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स. ये सारे टर्म्स जो हैं उन लोगों ने CS 9 के अंदर प्रिंट करके वो लिखा हुआ है, कैन बी यूज इंटरचेंजेबली. ठीक है, सो ऑल दीज टर्म्स यू ऑल कैन चेंज. ओके, तो एनीथिंग यू ऑल कैन राइट एज सच. ठीक है, अभी यहां पर कुछ ना कुछ अजीब आएगा. एक चीज जो आनी चाहिए थी वो नहीं आएगी. ठीक है, सो दैट आई एम जस्ट ट्राइंग टू डू राइट नाउ. तो सुनो, फर्स्ट यहां पे आपका आ जाएगा कंज्यूमेबल स्टोर्स एंड स्पेयर्स. तो अभी एग्जांपल कंज्यूमेबल स्टोर्स मतलब से इट विल बी समथिंग लाइक से कोयला दैट इज रिक्वायर्ड टू रन द मशीन्स. ऑल्दो मेरे ख्याल से जो कॉस्ट ऑफ कोयला वगैरह है ना, शायद वो फ्यूल कॉस्ट के अंदर अभी वो आ जाएगा. तो इसके लिए कंज्यूमेबल स्टोर्स का एक जो पॉपुलर एग्जांपल था अपना पहले, दैट वाज वो कोयला वगैरह विच इज रिक्वायर्ड टू, अभी शायद वो इधर नहीं आएगा क्योंकि दैट पर्टिकुलर कॉस्ट विल बी स्पेसिफिकली गोइंग अंडर पावर एंड फ्यूल. तो फिर यहाँ पे कंज्यूमेबल स्टोर्स वगैरह क्या हो सकता है? एनी अदर टाइप ऑफ इनडायरेक्ट मटेरियल. एग्जाम्पल अपने को फैक्ट्री साफ करने के लिए फिनाइल चाहिए, एसिड्स चाहिए, ऑल दोस पर्टिकुलर थिंग्स विल कम ओवर हियर. दोस कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज इनडायरेक्ट मटेरियल्स, कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज कंज्यूमेबल स्टोर्स. ठीक है, अभी आगे चलते हैं. आगे यहाँ पे डेप्रिसिएशन ऑफ प्लांट एंड मशीनरी एंड फैक्ट्री बिल्डिंग. ओके, आई गेस यहाँ पे मेरे को आपको कुछ एक्सप्लेन करने की कोई जरूरत नहीं है, ये हमेशा से इधर ही आता था. ठीक है, अभी आगे जो है इन दिस केस यहाँ पे थर्ड, ये भी ऑब्वियस ही है. अगर आप लोग के पास खुद का प्लांट एंड मशीनरी था तो डेप्रिसिएशन आएगा, अगर रेंट पे तो वो लिया हुआ था तो लीज रेंटल्स आ जाएंगे. ठीक है, ऑल्दो अगर आप ICWA भी कर रहे हैं तो फिर यहां पे देर आर फ्यू थिंग्स दैट यू विल रिक्वायर ऑफ ऑपरेटिंग लीज एंड फाइनेंस लीज, बट दिस बीइंग अ CA लेक्चर आई एम नॉट ट्राइंग टू मच डिस्कस इनटू दैट. ओके, तो लीज रेंट जो भी होगा, जो भी आप लोग रेंटल पे करोगे, दैट विल कम ओवर हियर. आगे रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस ऑफ प्लांट एंड मशीनरी एंड फैक्ट्री बिल्डिंग, आई थिंक ये भी ऑब्वियस ही, आपको मेरे इंटरवेंशन की कोई जरूरत नहीं है. उसके बाद फिफ्थ जो है इन दिस केस वो यहां पर है इनडायरेक्ट एम्प्लॉइज कॉस्ट. अभी यार डायरेक्ट एम्प्लॉइज कौन होते हैं, इनडायरेक्ट एम्प्लॉइज कौन होते हैं? ओके, लेकिन याद रखना इनडायरेक्ट एम्प्लॉइज, वंस आई विल एक्सप्लेन, ओके, उनको जो भी पेमेंट कर रहे हो वो इधर आ जाएगा. कुड बी से देयर सैलरी, कुड बी से देयर वेजेस, could be any other benefit that you all give to them, all those particular things will come away. Example के तौर पे, अगर suppose आप कभी कोई diamond company जो diamonds वगैरह वो जो बनाते हैं, मतलब जो polish वगैरह जो उसको उसका काम करते हैं, जो नीरव मोदी की जो factory थी, okay, अभी in that case अभी जो workers होते हैं whenever they enter the factory, okay, उनका physical inspection होता है कि भाई कुछ लेके तो नहीं आया, जिस कारण डायमंड वगैरह तो वो छुपा लेगा. okay, जब वो लोग जाते हैं तब भी उनका तो वो इंस्पेक्शन, तो ये जो सिक्योरिटी का बंदा होगा जो चेक करेगा इनको, okay, in that case उसका जो सैलरी होगा that is kind of indirect employees. कुछ और हो सकता है, एग्जाम्पल के तौर पर समथिंग लाइक से हॉलेज. अभी हॉलेज क्या होता है, ये लोग जो होते हैं ये कंपनी के ना दोस्त गाइस, मतलब इन अ फैक्ट्री दीज गाइस आर लाइक प्यून्स. ओके, सपोज किसी ने गुड्स बनाया, उसको फैक्ट्री में एक जगह से दूसरी जगह जो पहुंचाने का काम है तो वो इनका होता है. सपोज आधा काम वो इधर हुआ, फिर उसके बाद गुड्स जो है इधर से उधर ट्रांसपोर्ट होंगे, ओके, से बाय हैंड ओनली, लेकिन उसके लिए कोई बंदा तो चाहिए ना. ओके, सो देयरफॉर देन इन दैट केस ये जो एक जगह से दूसरी जगह गुड्स पहुंचाते हैं विद इन द फैक्ट्री, समथिंग लाइक से कुली, ओके, जो कुलीज होते हैं विद इन द फैक्ट्री, ओके, तो उनको जो पेमेंट तो वो किया जाता है वो हॉलेज होता है. तो इट इज समथिंग लाइक दैट. ओके, मतलब दोज गाइस हु आर नॉट इन्वॉल्व्ड इन प्रोडक्शन. ठीक है, सिक्स जो है इन दिस पर्टिकुलर केस इट इज डिजाइंस एंड ड्रॉइंग्स कॉस्ट. अभी माइंड यू देर इज सम अमाउंट ऑफ डिफरेंस बिटवीन दिस एंड समथिंग दैट वी ऑल हैव डन. ये जो आपका कॉस्ट था ना, ये जो आपका कॉस्ट था ये आपका स्पेसिफिक कॉस्ट होगा. ओके, लेकिन ये वाला जो डिजाइन एंड ड्राइंग्स का कॉस्ट होगा दिस विल बी अ जनरल कॉस्ट. ओके, समथिंग दैट इज इनकर्ड जस्ट इन अ जनरल वे. आई गिव यू अ स्मॉल एग्जांपल. अभी सपोज फॉर अ स्मॉल एग्जांपल आप लोगों ने एक फैक्ट्री आपको एक स्टार्ट करना था. सपोज आपके पास 5 मशीन्स थी. ठीक है, अभी मशीन 1 के अंदर गुड्स बनेगा, फिर मशीन 2, फिर मशीन 3. देर आर सम टेक्निकल पीपल, वो लोग यही चीज़ करते रहते हैं कि भाई मशीन्स का अरेंजमेंट कैसा हो,
ताकि प्रोसेस इज स्लाइटली फास्टर. ओके, इन फाइनल्स ये यू विल ट्राई टू स्टडी दिस काइंड ऑफ अ कंसेप्ट कि हाउ टू मैनेज द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट, हाउ टू एलिमिनेट ऑल दीज पर्टिकुलर काइंड ऑफ वेस्टेजेस ऑफ टाइम. सो वो लोग जो काम करते हैं दे ट्राई टू मेक योर प्रोसेस बेटर. वो एक जनरल चीज होती है, उसके ऊपर काम होता रहता है. लाइक यू नो, हम लोग मशीन्स का कौन सा पार्ट चेंज करें ताकि जो प्रोडक्ट्स हैं वो जल्दी बने, अच्छे बने, ऑल दोज पर्टिकुलर थिंग्स विल बी कमिंग ओवर हियर. ठीक है, सो डिस्टिंग्विश बिटवीन दिस कॉस्ट प्लीज and this particular cost. ये वाला जो तुम्हारा cost होगा, this will be specific in nature. Okay? ये वाला जो cost है, this will be kind of general in nature. ठीक है? आगे चलते हैं. चलो. यहाँ पे आ जाएगा next चीज, बहुत obvious है, जैसे repairs and maintenance वगैरह आया, वहाँ पे insurance वगैरह भी आ जाएगा. अभी insurance किन-किन चीजों का हो सकता है? बेटा insurance तो plant and machinery का भी हो सकता है. Insurance तो suppose factory building का भी हो सकता है. इंश्योरेंस तो बेसिकली रॉ मटेरियल का भी हो सकता है. इंश्योरेंस तो WIP का भी हो ही सकता है. वैसे तो इंश्योरेंस फिनिश गुड्स का भी होता है, लेकिन वो चीज यहां पर नहीं रखा गया है. ICAI ने एक्चुअली रॉ मटेरियल, WIP एसेट्रा करके वो लिख दिया अपने फॉर्मेट के अंदर, जो उन लोगों को नहीं लिखना चाहिए था. आई थिंक रॉ मटेरियल और WIP ही होएगा. फिनिश गुड्स के ऊपर जो है वो कोई और हेड के अंदर आएगा, दैट वी विल सी आफ्टर सम टाइम. ठीक है, तो एग्जाम्पल रॉ मटेरियल का वेयर हाउस है, उसके अंदर जो गुड्स पड़े हुए उसका वो इंश्योरेंस है. कभी अगर आग लगी तो फैक्ट्री का एक जनरल इंश्योरेंस होता है कि अगर गुड्स कभी, अगर फैक्ट्री के ना आग लग गई, कभी अगर गुड्स वगैरह खराब हो गए, चाहे वो WIP के अंदर भी थे. ओके, सो दोज पर्टिकुलर थिंग्स विल बी कमिंग ओवर हियर ओनली. ठीक है, ये हो गया 7. फिर उसके बाद सैलरी पेड टू सुपरवाइजर. अभी याद रखना, सुपरवाइजर इज नॉट अ फैक्ट्री मैनेजर. नाउ दिस थिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. अभी ये जो सुपरवाइजर लोग होता है, ये लोग मेनली क्या करता है, दे मैनेज द वर्कर्स एंड इनडायरेक्टली देन दे विल ऑल्सो मैनेज द मशीन्स विच आर रन बाय दोज वर्कर्स. ओके, तो उन लोगों का जो सैलरी है वो फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर आएगा. ठीक है, याद रखना कि सुपरवाइजर इज अ गाय हु विल बी रिस्पॉन्सिबल ओनली फॉर वन थिंग एंड दैट इज मैनेजिंग द वर्कर्स डायरेक्टली. ओके, उसका सैलरी इधर आएगा. सपोज फॉर अ स्मॉल एग्जांपल, आपके एक फैक्ट्री का एक मैनेजर भी था, अभी वो चीज इधर नहीं आएगा. वो किधर आएगा, थोड़ी देर के बाद, टिल द टाइम योर फॉर्मेट इज गोइंग ऑन, जस्ट होल्ड ऑन. जो भी चीजें एंड तक जो है वो क्लैरिफाई हो ही जाएंगी. ठीक है, सो सैलरी टू अ सुपरवाइजर विल बी कमिंग ओवर हियर. ठीक है, उसके बाद 9, दिस इज अगेन अमोर्टाइज कॉस्ट ऑफ, यहां पर लिखा हुआ है जिग्स, उसके बाद फिक्स्चर्स, उसके बाद टूलिंग एसेट्रा. अभी जिग्स वगैरह क्या होता है, ओके, एग्जांपल के तौर पे जो लोग सपोज रोड को खोदने का काम करते हैं, उनके पास एक वो डंडा होता है, उससे वो लोग खोदते हैं. ओके, दैट इज कॉल्ड एज अ जिग काइंड ऑफ अ थिंग. ओके, नाउ याद रखना कि ऑल दीज थिंग्स आर नॉट स्पेसिफिक टू अ जॉब, दीज आर जनरल इक्विपमेंट्स दैट वी रिक्वायर. जो ऊपर मोल्ड था ना, मोल्ड मोल्ड मोल्ड, जो अभी मैं हाईलाइट कर रहा हूं, दिस इज स्पेसिफिक टू अ जॉब. इसलिए मैंने यहां पर तुम लोग को वो लिखवा भी दिया था दैट दिस इज स्पेसिफिक इन नेचर. ओके, लेकिन यहां पर जो आता है दिस इज नॉन स्पेसिफिक इन नेचर. नॉन स्पेसिफिक दीज आर जनरल, कोई भी काम आते रहेंगे उनके लिए शायद ये वाली चीजें यूज होती रहेंगी. फॉर अ स्मॉल एग्जाम्पल, आपके पास एक हथौड़ी है, ठीक है, आप लोगों ने सपोज वो इंपोर्ट की थी क्योंकि वो ब्रांड बहुत अच्छा है. ठीक है, सपोज उसका कॉस्ट बहुत ज्यादा है, यू ट्राई टू थिंक दिस हथौड़ी विल लास्ट फॉर से 2 years. अभी दैट हथौड़ी थी, दैट क्या हथौड़ी विल नॉट बी यूज फॉर ओनली वन स्पेसिफिक जॉब, इट इज अ जनरल टूल. ओके, जनरल टूल जो होगा तो वो इधर आ जाएगा. अगर स्पेसिफिक होगा तो वो ऊपर आएगा, याद रखना ये वाला चीज. ICA इस अटेम्प्ट के अंदर मई और नवंबर के अंदर कॉस्ट शीट पूछने ही वाला है, सो इंश्योर दैट यू अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग इन अ प्रॉपर वे. ठीक है, अभी हम लोग आगे चलते हैं. 10th, दिस इज सर्विस डिपार्टमेंट कॉस्ट. आई थिंक दिस इज वेरी मच नोन टू यू. अगर तुम लोग को याद होगा तो सर्विस डिपार्टमेंट का कॉस्ट वैसे भी किधर आ जाता है, टू द प्रोडक्शन डिपार्टमेंट. ठीक है, तो दैट इज डीम्ड टू बी पार्ट ऑफ फैक्ट्री. तो आपके जो भी सर्विस डिपार्टमेंट है, एक सपोज इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट हो सकता है. हमारे एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग के अंदर एक क्वेश्चन के अंदर आया था दैट देयर इज अ इंजीनियरिंग कॉस्ट, तब उसका मतलब एक्सप्लेन किया था. कुछ एक मेंटेनेंस डिपार्टमेंट हो सकता है दैट टेक्स केयर ऑफ द मेंटेनेंस ऑफ द मशीन्स. ओके, ऑल दोज पर्टिकुलर कॉस्ट विल बी कमिंग ओवर हियर. ओके, तो वो जो भी होगा,
जो भी सर्विस डिपार्टमेंट कॉस्ट है, सपोज एक आपका वो जो डिपार्टमेंट है दैट टेक्स केयर कि बहुत ज़्यादा पोल्यूशन वगैरह तो वो ना हो, ओके वो चिमनीज वगैरह को साफ करते हैं, ऑल दोज पर्टिकुलर थिंग्स, वो सब कुछ भी इधर ही आएगा, ठीक है, ऑल दोज थिंग्स विल बी कमिंग ओवर हियर, ठीक है। चलिए आगे, अभी हमारा यहाँ पर एक हेड जो है खरा खत्म वो हो ही गया, दैट इज अ फैक्ट्री ओवरहेड्स, ठीक है। सो देयरफॉर दिस नाउ विल बी कॉल्ड एज ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट। शायद अभी तक मैंने आपको कुछ बहुत ज़्यादा न्यू नहीं कराया है, यहाँ तक जो फॉर्मेट है ऑलमोस्ट वही है आपको, लेकिन थोड़ी देर में तो वो पता चलेगा, काफ़ी चीज़ें अभी चेंज हो चुकी हैं, ठीक है। उसके बाद एड ओपनिंग स्टॉक ऑफ WIP, वो आपको पहले भी मालूम है। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा लेस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ WIP, वो आपको पहले से मालूम है। ऑल दीज थिंग्स विल कम ओवर हियर, ठीक है। दिस विल बी कॉल्ड एज नेट फैक्ट्री कॉस्ट, ICAI सिंपली उसको फैक्ट्री कॉस्ट भी बोल देता है, सो दैट्स ऑल फाइन, ठीक है। अभी इसके बाद नेक्स्ट चार चीजें याद रख के जाना बराबर से, एक भी चीज नहीं भूलना उसके अंदर। तो नेट फैक्ट्री कॉस्ट के बाद यहां पे सबसे पहले क्या आता है, एड क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट। अभी ये क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट क्या होता है, क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट, सपोज फॉर अ स्मॉल एग्जांपल, आप लोगों ने गुड्स बनाया, ठीक है, हम लोग इंस्पेक्ट करते हैं कि वो बराबर है कि नहीं है। नाउ अभी यहां पे एक छोटा सा चीज, क्योंकि क्या है कि नथिंग दैट वी डू शुड कॉन्फ्लिक्ट विद आर फाइनल सीए ऑल्सो, तो वेन एवर यू रीच योर फाइनल सीए तब हम लोग शायद इस चीज को थोड़ा सा डिटेल के अंदर वो करेंगे कि क्वालिटी कॉस्ट के अंदर कॉस्ट ऑफ गुड क्वालिटी आता है, कॉस्ट ऑफ बैड क्वालिटी आता है। अभी वो चीजें आई विल कीप इट असाइड टिल दैट टाइम, क्योंकि अगर मैं वो चीजें डिस्कस करूं शायद आपको लग जाए कि ये वाला जो फॉर्मेट है शायद बिल्कुल करेक्ट नहीं है, ठीक है। सो यहां पर यू कैन ओनली राइट ऑन वन स्मॉल थिंग एंड फॉरगेट ऑफ एनी अदर थिंग, यहां पे सी फाइनल सी ए ऑल्सो, जस्ट राइट डाउन दैट पर्टिकुलर थिंग ओवर देयर, ओके, क्योंकि दैट टाइम वी माइट ट्राई टू डिस्कस दिस क्वालिटी रिलेटेड पॉइंट स्लाइटली मोर इन डेप्थ, ओके। क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट, क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट इन नटशेल क्या होता है, एक बार गुड्स बन जाता है वी हैव अ पर्सन जो इंस्पेक्ट करता है, एग्जाम्पल के तौर पे तुम्हारा जो आईफोन होता है इट गोज थ्रू मोर देन 3200 चेक्स बिफोर इट रीचेस टू यू। एक स्क्रैच भी होता है एप्पल उसको तुम तक कभी पहुंचने दे वो नहीं देता, दे डिस्कार्ड इट, ओके। समटाइम्स दे हैव दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स का सेल है सेकेंड सेल, ओके, तुमको शायद वो टर्म भी वो मालूम होगा, ओके। So all such things should usually not be charged to WIP because quality control is usually done on finished goods only. इसलिए ICAI ने क्या किया, उसको WIP के नीचे रखा, okay? तो याद रखना अगर उसको WIP के नीचे रखा, my first lecture of cost sheet ever, मतलब it will not get charged to WIP, मतलब it will only get charged to which particular goods, finished goods. अभी वो चीज शायद बराबर भी लगता है क्योंकि क्वालिटी कंट्रोल इज डन यूजली व्हेन द प्रोडक्शन इज ओवर, तो इट शुड ओनली गेट चार्ज फॉर फिनिश गुड्स एंड नॉट टू WIP, इसलिए उसको WIP के नीचे रखा गया है, ठीक है। अभी आगे चलते हैं, आगे जो है रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट। नाउ आई डोंट कंप्लीटली एग्री विद दिस बट एज देयर इज अ फॉर्मेट वी विल ट्राई टू फॉलो दिस। अभी ICAI क्या बोलता है, यहां पर आप वो वाली रिसर्च एंड डेवलपमेंट डाल दो, ओके, विच इज इनकर्ड टू जनरली इंप्रूव द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट और द प्रोसेसेस, मतलब योर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ, मतलब आपका जो जनरल R&D है दोस पर्टिकुलर थिंग्स यू विल इंक्लूड ओवर हियर। अगर सपोज आप लोगों ने बीच में कोई स्पेसिफिक R&D सपोज कोई प्रोडक्ट के लिए किया था, ठीक है, और वो प्रोडक्ट शायद वो R&D तुम्हारा सक्सेसफुल वो नहीं हुआ, वो प्रोडक्ट कभी लॉन्च ही नहीं हुआ, ओके, इन दैट पर्टिकुलर केस तो सच कॉस्ट विल बी डायरेक्टली गेटिंग चार्ज टू कॉस्टिंग PNL बिकॉज इट इज अ लॉस फॉर अस, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट एनी स्पेसिफिक R&D इनकर्ड फॉर अ प्रोडक्ट विच वॉज सक्सेसफुल शुड बी डायरेक्टली चार्ज टू दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट ओनली एंड शुड नॉट बी इंक्लूडेड ओवर हियर, ओके। तो यहां पर वही वाला R&D आएगा विच इज ऑफ जनरल नेचर विच इज नॉट ऑफ अ स्पेसिफिक नेचर, क्योंकि अगर स्पेसिफिक R&D होता है देर आर टू ऑप्शन, या वो सक्सेस रहा या फेलियर रहा, फेलियर रहा तो किधर चला जाएगा, कॉस्टिंग PNL, और अगर वो स्पेसिफिक रहा इट डायरेक्टली गेट चार्ज टू दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट आप लोग जिसके लिए कॉस्ट शीट बना रहे हो, ठीक है। ये हो गया आपका नेक्स्ट वाला चीज, ये हो गया योर R&D कॉस्ट। R&D कॉस्ट के बाद यहां पे अभी सबसे कॉन्ट्रावर्सियल आइटम जो मेरे को लगता है ICAI को नहीं लिखना चाहिए था बिकॉज इट इज नॉट सिंक्रोनाइज विद मेनी अदर थिंग्स, तो यहां पे यू ऑल आर राइटिंग एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स, लिखो
अच्छा, अभी ये एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स आईसीए क्या बोलता है, दीज आर दोज एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स विच आर रिलेटेड टू प्रोडक्शन. अभी उसका ना यहां पर अभी आपको एग्जांपल्स जो हैं बेसिकली एक या दो ही दे सकता हूं. एनी एडमिन विच इज देयर फॉर फैक्ट्री, एग्जांपल के तौर पे सपोज एक फैक्ट्री का मैनेजर है, हम लोगों ने कैमरास वगैरह इंस्टॉल किए ठीक है फैक्ट्री के अंदर, ताकि फैक्ट्री जो है बराबर चले कि नहीं मैं सुपरवाइज वो कर सकूं. और मैं कौन हूं, फैक्ट्री का मैनेजर. ओके, इन दैट पर्टिकुलर केस ऐसा जो कॉस्ट है एडमिन फॉर फैक्ट्री का एडमिन, ओके, सच पर्टिकुलर कॉस्ट विल कम ओवर हियर. तो यहां पे अभी एक और चीज भी वो लिखी देते हैं, सैलरी टू फैक्ट्री मैनेजर. दीज आर एडमिन एक्सपेंसेस इनकर्ड फॉर फैक्ट्री का एडमिनिस्ट्रेशन. ओके, तो एनी वर्क विच इज देयर इनसाइड द फैक्ट्री बट विच इज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. एग्जाम्पल मैनेजर होगा, ओके, मैनेजर होगा, ही विल बी डूइंग द एडमिन वर्क ऑफ द फैक्ट्री, ताकि फैक्ट्री बराबर चले, कुछ प्रॉब्लम वगैरह ना हो. ही विल हैव मेनी सुपरवाइजर्स हु विल बी कंट्रोलिंग द वर्कर्स. मेरे को जरा बोलो सुपरवाइजर का सैलरी किधर आता है, इन फैक्ट्री ओवरहेड्स. लेकिन फैक्ट्री मैनेजर का जो सैलरी है वो किधर आता है, इन दिस पर्टिकुलर हेड एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स विच आर रिलेटेड टू प्रोडक्शन. नाउ ये वाला जो पॉइंट है एक्चुअली इट इज नॉट कंप्लीटली इन कंसेंसस विद टू थिंग्स. विच टू थिंग्स? फर्स्ट, इट इज नॉट इन कंसेंसस विद फाइनेंशियल अकाउंट्स. अगर फाइनेंशियल अकाउंट्स होता तो जरा सोचो, हम लोग तो वही बोलेंगे कि अल्टीमेटली इट इज इनकर्ड इनसाइड द फैक्ट्री, नो इट इज इनकर्ड फॉर द फैक्ट्री, नो, तो उसको फैक्ट्री ओवरहेड्स के अंदर ही आना चाहिए, तो वो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट के अंदर ही आना चाहिए. तो अगर आप फाइनेंशियल अकाउंट्स के हिसाब से तो वो सोचोगे, ये वाला जो एक्सपेंसेस होगा ये हमेशा फैक्ट्री ओवरहेड्स का ही पार्ट होगा. लेकिन ICAI क्या बोलता है, नहीं बॉस, ओके, कि इट विल नॉट बी पार्ट ऑफ फैक्ट्री ओवरहेड, इसको अलग से वो डालेंगे नीचे. अभी मेरे हिसाब से ये वाला चीज वो गलत है. एंड टू सपोर्ट वट एवर आई से, अगर आप लोग यहां पे CAS 9 पढ़ेंगे, CAS कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नंबर 9, वहां पे क्लियरली एक चीज वो लिख दिया है कि इन दिस पर्टिकुलर केस जो भी आपका एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड काम है ऑफ द फैक्ट्री दैट शुड फॉर्म पार्ट ऑफ फैक्ट्री ओवरहेड्स ओनली. देयर इज अ पैराग्राफ नंबर 4.13 दैट यू ऑल कैन ट्राई टू सी, जहां पे दैट क्लैरिफिकेशन इज देयर. सो आई एम नॉट कंप्लीटली श्योर कि ये वाला जो चीज है आईसीए कब तक अपनी बुक्स के अंदर तो वो रखेगा. अभी तक तो है, तो आपको एग्जामिनेशन के अंदर जो क्वेश्चन है ऐसे ही सॉल्व करने पड़ेंगे, ठीक है? तो याद रखना, अगर फैक्ट्री का एडमिन हो रहा है उसके रिलेटेड जो भी एक्सपेंस होगा वो आप इस हेड के अंदर अलग से डालने वाले हो, ठीक है? तो ये वाले जो भी एक्सपेंसेस हैं वो इधर आ जाएंगे, ठीक है? ये हो गया तुम्हारा नेक्स्ट चीज. तो इसके लिए आई विल बी गिविंग यू Note 1 आफ्टर सम पर्टिकुलर टाइम, ठीक है? सो Note 1 जो है आई एम गोइंग टू बी राइटिंग ओवर हियर, ठीक है? दिस इज माय Note 1. आई विल गिव यू द एक्सप्लेनेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग आफ्टर सम टाइम, ठीक है? अभी आगे चलते हैं. ये हो गया तुम्हारा एडमिन का रिलेटेड. नाउ दिस इज वन बिग इशू कि ये चीज आपके आईसी के मॉड्यूल्स के ना कब तक रहेगा, बट लेट्स प्रोसीड फर्दर. नाउ नेक्स्ट थिंग इज अगेन अ कॉन्ट्रोवर्शियल थिंग, जो चीज नहीं आना चाहिए था, लेस. यहां पे आ जाएगा सेल ऑफ स्क्रैप. अभी ICAI ने एक्चुअली मेरे ख्याल से गलती तो वो कर ही दिया. जरा याद करो, जब तुम लोग प्रोसेस कॉस्टिंग करते हो तो आप लोग सेल ऑफ स्क्रैप WIP अकाउंट के क्रेडिट साइड पर लिखते हो, मतलब WIP स्टॉक Also gets impacted. तो ये वाला चीज ना, ये वाला चीज कभी यहां पर नहीं आना चाहिए. ये वाला चीज जो है यहां पर ही आ जाना चाहिए. ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट कंप्यूट करने से पहले वी शुड हैव रिटन लेस सेल ऑफ स्क्रैप. ओके, आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड, क्योंकि जो सेल ऑफ स्क्रैप है इट इज जनरेटेड इन द फैक्ट्री एंड इट इज ऑल्सो जनरेटेड जब आप WIP बनाते हो. वैसे भी माई बिगेस्ट सपोर्ट इज प्रोसेस कॉस्टिंग होगी. ICAI ने प्रोसेस कॉस्टिंग करते वक्त उन लोगों ने सेल ऑफ स्क्रैप WIP अकाउंट के अंदर लिखा, तो ऑब्वियसली वो कॉस्ट शीट के ना WIP के ऊपर आना चाहिए था. लेकिन इन एनी केस जो अभी ICAI का फॉर्मेट है यू विल ट्राई टू फॉलो दैट एटलीस्ट फॉर दीज एग्जाम्स, ठीक है? वील वेट इफ एनी चेंज विल हैपन एट दैट टाइम यू विल बी कम्युनिकेटेड, ठीक है? तो सेल ऑफ स्क्रैप यहां पर आ जाएगा. ओके, लास्टली नाउ दिस इज अगेन इंपॉर्टेंट फॉर अस, दिस इज पैकिंग कॉस्ट. लेकिन बॉस कौन सा पैकिंग कॉस्ट?
दिस इज प्राइमरी पैकिंग कॉस्ट. अभी प्राइमरी पैकिंग कॉस्ट क्या होता है, ये वो वाला पैकिंग कॉस्ट है जिसके बगैर प्रोडक्ट इज नॉट कंप्लीट. ओके, तो ऐसा जो भी कॉस्ट होगा, जो भी कॉस्ट होगा विल बी कमिंग ओवर हियर. एग्जाम्पल के तौर पे आप सपोज एक बॉटल बनाते, आप लोग सपोज जैम बनाते हो. अभी जैम आप लोग खुला तो नहीं बेच सकते, यू विल रिक्वायर सी अ बॉटल फॉर इट. ओके, जो बॉटल है दैट पर्टिकुलर थिंग विल बी नथिंग बट प्राइमरी पैकिंग. जो प्राइमरी पैकिंग कॉस्ट है वो आईसीए ने क्या बोला है कि यहाँ पे आप लोग उसको अलग से दिखाओ. पहले कई लोग उसको डायरेक्ट मटेरियल वगैरह भी ट्रीट वो कर ही देते थे, लेकिन अभी हम लोग उसको स्पेसिफिकली यहाँ पर अलग से डालेंगे. ठीक है, तो आपका शायद एक क्वेश्चन माइट गेट इंपैक्टेड बिकॉज ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग. कॉस्ट शीट ऑन मल्टीपल प्रोडक्ट्स करके एक क्वेश्चन था, एक चैप्टर था जहां पे देयर वॉज अ पैकिंग कॉस्ट ऑल्सो. ओके, सो देयरफॉर एट दैट टाइम दैट थिंग माइट गेट इंपैक्टेड. आपको उसको अलग से यहां पर तो वो दिखाना पड़ेगा. चलो, दिस पर्टिकुलर थिंग इज ऑल डन. फाइनली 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 नाउ वी अराइव एट वन थिंग, दैट इज कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन. तो बेसिकली आपका जो पुराना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन था, यहां पर बस एक ही चीज था, एड एडमिन. अब मेरे को बोलो उसके वाले में क्या क्या आ चुका है. क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट, रिसर्च एंड डेवलपमेंट विच इज जनरल इन नेचर, एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स विच इज इनकर्ड फॉर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द फैक्ट्री ओनली, उसके बाद सेल ऑफ स्क्रैप आएगा, ऑब्वियसली वो वाला चीज लेस करेंगे, एंड लास्टली पैकिंग कॉस्ट, बट विच इज ऑफ विच नेचर, प्राइमरी नेचर. ठीक है, चलो दिस वर्क इज ऑल डन. अभी सीओपी के बाद क्या आता है, एवरीबडी नोज, वो मेरे को आपको वो बोलने की कोई जरूरत नहीं है. एड ओपनिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स, यहां पर ऑब्वियसली क्या आ जाएगा, लेस क्लोजिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स. ठीक है, बस वंस यू डू दिस काइंड ऑफ अ थिंग, ये जो है आप लोगों को क्या मिल जाएगा, सीओजीएस. ठीक है, तो सीओजीएस विल कम ओवर हियर. अभी इसके बाद कुछ ना कुछ और आएगा, बट मोस्ट ऑफ थिंग्स यू आर वेल अवेयर. एक तो जरा याद करो, ऊपर एडमिन का सिर्फ कौन सा वाला पार्ट आया, ऊपर एडमिन का सिर्फ वही वाला पार्ट आया विच वॉज रिलेटेड टू एडमिन ऑफ द फैक्ट्री. तो बाकी एडमिन के जो खर्चे होंगे, बाकी एडमिन के खर्चे, आपके एक डायरेक्टर हैं उनका सैलरी, आपकी जो लीगल टीम है, जो ऑडिटर्स हैं, वो सब कुछ, ऑल दोस थिंग्स विल कम ओवर हियर. मैं तुमको अभी एक लिस्ट देने जा रहा हूं इधर. ओके, सो एडमिनिस्ट्रेशन विच इज जनरल विल बी कमिंग ओवर हियर. अभी आप लोगों ना एग्जाम्स के ना एक दिक्कत आएगा, सपोज उन लोगों ने अगर लिखा एडमिन ओवरहेड्स, तो बॉस याद रखना अगर लिख दिया एडमिन रिलेटेड टू प्रोडक्शन तो बॉस फिर वो इधर आ जाएगा, लेकिन अगर लिख दिया एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड टू जनरल तो वो इधर आ जाएगा, फिर कोई डाउट नहीं है. लेकिन अगर उन लोगों ने सिर्फ ये लिखा एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स, बस बात खत्म हो गई. ठीक है, अभी बात खत्म हो गई, लेकिन अपने को तो वो सोचना पड़ेगा कि किधर लिखेंगे. बाय डिफॉल्ट इन एग्जाम्स यू आर गोइंग टू बी ट्रीटिंग एडमिन एज जनरल ओवर, एज जनरल एडमिन. ओके, एंड यू विल बी राइटिंग अ नोट टू दैट पर्टिकुलर इफेक्ट इन एग्जाम्स कि वी अज्यूम दैट दिस एडमिनिस्ट्रेशन इज जनरल इन नेचर एंड देयरफॉर इट इज रिटन बिलो द सीओजीएस. और आगे एक और क्लैरिफिकेशन भी लिख के आना, इन केस दिस एडमिन इज अज्यूम टू बी फॉर प्रोडक्शन, देन इन दैट केस इट विल बी फॉर्मिंग पार्ट ऑफ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन. सो देयरफॉर यू आर सेफ फ्रॉम बोथ द एंड्स, बट यू हैव डन अ बेटर ऑप्शन. ओके, तो अगर एडमिन के लिए कुछ नहीं लिखा, उसको किधर डालोगे, सीओजीएस के नीचे के सीओपी के ऊपर, COGS के नीचे, क्योंकि इट विल बी अज्यूम टू बी जनरल एडमिन इन नेचर. आई रिपीट कि एडमिन के लिए अगर कुछ नहीं लिखा हुआ, इट हैज टू बी अज्यूम दैट इट इज जनरल इन नेचर. ठीक है, अभी इसके एग्जांपल्स आई एम ट्राइंग टू गिव यू. अभी ऑफिस के कोई भी खर्चे हैं बेटा, वो इधर आने स्टार्ट हो जाएंगे. डेप्रिसिएशन एंड मेंटेनेंस, आई विल राइट डाउन इन वन सिंगल हेड ओनली, डेप्रिसिएशन एंड मेंटेनेंस ऑफ मशीन्स आ सकता है जो फैक्ट्री के अंदर है, कंप्यूटर वगैरह. उसके बाद बिल्डिंग आ सकता है, जो ऑफिस का जो बिल्डिंग होगा, फर्नीचर वगैरह है. ओके, सो एनीथिंग दैट इज रिलेटेड टू एडमिन विल कम विद, जो भी ऑफिस के खर्चे यार मेनली. ठीक है, उसके बाद रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस ऑफ द व्हीकल्स यूज बाय द डायरेक्टर्स. ओके, एग्जाम्पल, अभी छोटा सा एग्जाम्पल, अभी अपना जो क्लास है, अभी उसका आई एम वन ऑफ द डायरेक्टर्स. ओके, अभी जो मेरे पास कार है उसका जो मेंटेनेंस वगैरह है, ऑल दोस थिंग्स वो कंपनी के अकाउंट के अंदर ही डेबिट होता है. तो बेटा वो कॉस्ट शीट के अंदर किधर आएगा, इधर आएगा, दैट इज एडमिन, दैट इज जनरल इन नेचर. ठीक है, उसके बाद सैलरी पेड टू जनरल मैनेजर, ऑब्वियसली तुमको समझ में आएगा जनरल मैनेजर इज नॉट ओनली इन्वॉल्व इन फैक्ट्री, ही इज अ जनरल मैनेजर, पूरी कंपनी का ध्यान रखता है. सो देयरफॉर वो एक एडमिन कॉस्ट हो जाता है, दैट विल बी कमिंग ओवर हियर. उसके बाद फोर्थ, फीस पेड टू ऑडिटर्स, आई गेस ये इंप्लाइड चीज है, दिस वी ऑल हैव डन बिफोर ऑल्सो. ठीक है, उसके बाद फाइव,
अभी फाइव के अंदर अमाउंट पेड टू योर लीगल एडवाइजर्स वगैरह, मोस्ट ऑफ द बिग कंपनीज विल बी हैविंग अ लीगल टीम, ताकि कुछ भी अगर कुछ भी वो स्टैट्यूट वगैरह का काम हुआ, कभी कुछ अगर वो नोटिस आए, वी ऑल कैन रिस्पॉन्ड टू दैट. कोई एक बड़ी कंपनी है सपोज, जिसके बहुत सारे तो वो फ्रेंचाइजीज हैं, उनकी लीगल टीम होती ही होती है. कल को अगर कुछ भी तो वो इशू हुआ, कुछ कॉन्ट्रैक्ट वगैरह तो वो बनाना हुआ, ओके, दे ऑल टेक केयर ऑफ दैट. ओके, तो उनको भी जो अमाउंट वगैरह तो वो पे करोगे विल बी कमिंग ओवर हियर ओनली. ठीक है, आगे उसके बाद फीस पेड टू इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स. ओके, आई गेस यू विल बी नोइंग समथिंग अबाउट द कंपनीज एक्ट ऑल्सो. तो कंपनी के अंदर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स भी होते हैं, हु जस्ट कम, हु जस्ट गिव द व्यूज अप एंड सो ऑन. ओके, एट दैट टाइम उनको भी जो पे करोगे वो भी इधर ही आ जाएगा. ठीक है, अभी सेवेंथ, अगेन एन आइटम जिसका डिस्प्यूट है बहुत. आप लोगों को याद होगा, हम लोगों ने शायद आपको कॉस्टिंग ना बहुत बार तो वो बोल ही दिया रहेगा कि इंटरेस्ट एंड फाइनेंस चार्जेस, ये चीजें कॉस्ट शीट के अंदर आता ही नहीं, बिकॉज दीज आर फाइनेंशियल एक्सपेंसेस. ठीक है, एंड एक्चुअली जो हम लोगों ने आपको पहले भी वो जो बोला था, मतलब दैट दीज आर फाइनेंशियल एक्सपेंसेस, ये सीएस 11 भी सपोर्ट करता है. कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 11 क्या बोलता है, एंड जो सीएस 11 है, आप लोग अगर गूगल के ऊपर सर्च करोगे तो इट इज अ स्टैंडर्ड इशूड ओनली फॉर वन थिंग, कि एडमिन के अंदर क्या आना चाहिए. और उन्होंने क्लियरली लिखा हुआ है कि एडमिन के अंदर फाइनेंस चार्जेस नहीं आने चाहिए. तो ये वाला जो चीज है ना, आईसीए को नहीं लिखना चाहिए था, बट दोज गाइज हैव रिटन. तो एक आपको नोट वन मेरे को वहां पर देना है, एक आपको सेल ऑफ स्क्रैप का नोट टू मेरे को तो वो देना था, दैट आई फॉरगॉट. तो सेल ऑफ स्क्रैप के आगे लिख के रखो नोट टू. और उसके बाद अभी यहां पर लिखना दिस विल बी नोट थ्री फ्रॉम माई साइड. तो ये चीज मेरे ख्याल से तो कॉस्टिंग के अंदर नहीं आना चाहिए. ओके, आईसीए वो बोलता है इंटरेस्ट एंड फाइनेंस चार्जेस पेड फॉर नॉन इक्विटी फंड. नॉन इक्विटी विल मीन मतलब डेट ओनली एज सच. ओके, बिकॉज इन कॉस्टिंग एज सच वी डोंट ट्राई टू डिफरेंशिएट मच बिटवीन द इक्विटी एंड द प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स. ओके, तो यहां पर मेनली तुम्हारा इंटरेस्ट कॉस्ट फॉर डिबेंचर्स वगैरह वो सब कुछ वो यहां पर नहीं आना चाहिए. आईसीए ने जो क्वेश्चन सॉल्व किया उसके अंदर भी उन लोगों ने वो लिख दिया है. सो आई थिंक दैट उनका जो फॉर्मेट है वो थोड़ा सा इधर वो गलत है, बट एज आई एम सेइंग फ्यूचर के अंदर रेक्टिफाई हो जाएगा तो ठीक है. फॉर मी एग्जाम्स दिस इज वॉट एवर इज अ फॉर्मेट. ठीक है, तो अगर इंटरेस्ट कॉस्ट आया, सिर्फ अगर इंटरेस्ट भी लिखा गया, सिर्फ अगर इंटरेस्ट भी लिखा है, आप लोग वहां पे लिख के आना इट इज अज्यूम दैट इंटरेस्ट इज ऑन नॉन इक्विटी फंड. ओके, तो एट दैट टाइम आप लोग उसको जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट मानोगे ही मानोगे. ठीक है, अभी आगे चलते हैं एट. अभी यहां पे सैलरी ऑफ ऑल द अदर ऑफिस स्टाफ, आपका एडमिन स्टाफ वगैरह वो हो सकता है, एम्प्लॉइज हो सकते हैं, अकाउंटेंट्स हो सकते हैं, आई गेस दैट आई हैव रिटन अप ऑल्सो. सपोज एक सेक्रेटरी होगी, दैट वॉज माई फेमस एग्जाम्पल, तो इन एनी केस उसका भी जो सैलरी है तो वो इधर ही आ जाएगा. फिर उसके बाद ये भी शायद वो कॉमन सेंस ही है, रेंट, इंश्योरेंस, लाइटिंग ऑफ द फैक्ट्री, इलेक्ट्रिसिटी इन द फैक्ट्री, एनी अदर ऑफिस एक्सपेंसिस लाइक स्टेशनरी वगैरह, ऑल दोज थिंग्स विल ऑल्सो बी कमिंग ओवर हियर. ठीक है, ऑल दोज थिंग्स विल बी कमिंग ओवर हियर. बस तो माइंड यू वन बिग थिंग, एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड टू प्रोडक्शन होगा तो इन दैट केस वो लोग दे देंगे. वो लोग आपको हिंट्स के तौर पर भी बोल सकते हैं. सपोज अगर कभी ऐसा बोला एडमिनिस्ट्रेशन इज 6 पर यूनिट ऑफ प्रोडक्शन, तो समझ जाना कि मतलब वो लोग ये एडमिन का बात करता होगा, क्योंकि ये वाला एडमिन फॉर्म्स पार्ट ऑफ प्रोडक्शन कॉस्ट. लेकिन अगर उन लोगों ने ऐसा लिखा दैट इट इज 6 पर यूनिट ऑफ सेल्स, तो मतलब फिर वो वाला जो चीज होगा तो वो इधर आ जाएगा. अगर उन लोगों ने कुछ नहीं लिखा तो आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट एडमिन विल बी अज्यूम टू बी व्हाट इन नेचर, जनरल इन नेचर, एंड देयरफॉर इट विल बी कमिंग ओवर हियर. ठीक है, कौन सा? हाँ, अगर सपोज कभी आपको ऐसा भी दिया हुआ है कि एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स, ऐसे आपकी रिकंसिलेशन के क्वेश्चंस के ना शायद वो होगा कि एडमिनिस्ट्रेशन इज सपोज 10% ऑफ वर्क्स कॉस्ट. याद रखना वर्क्स कॉस्ट मींस फैक्ट्री कॉस्ट, एंड फैक्ट्री कॉस्ट रिलेटेड टू प्रोडक्शन. तो इफ एडमिन इज सम परसेंटेज ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट या वर्क्स कॉस्ट, मतलब इट विल बी अगेन समथिंग विच इज रिलेटेड टू प्रोडक्शन, मतलब फिर वो ऐसा हो जाएगा. ठीक है, तो याद रखना इन शॉर्ट मतलब ये चीज है, अगर उन लोगों ने कुछ हिंट दिया कि एडमिन इज रिलेटेड टू प्रोडक्शन, चाहे उन लोगों ने डायरेक्टली बोल दिया
या फिर उन लोगों ने एक्सपेंसेस के नाम ऐसे दिए कि सैलरी टू फैक्ट्री मैनेजर वगैरह, या फिर उन लोगों ने ऐसा कुछ बोल दिया इट इज सम पर यूनिट ऑफ प्रोडक्शन, या इट इज सम परसेंटेज ऑफ मटेरियल और सम परसेंटेज ऑफ लेबर कॉस्ट और सम परसेंटेज ऑफ वर्क्स कॉस्ट, ओके, देन इट विल बी कमिंग ओवर हियर. वरना बाय डिफॉल्ट एडमिन विल ऑलवेज बी अज्यूम टू बी व्हाट इन नेचर जनरल, और वो किधर लिखा जाएगा, सीओजीएस के नीचे. गलती मत करना, बी वेरी केयरफुल. ठीक है, चलो तुम्हारा ये वाला चीज जो है वो हो गया. अभी इसके बाद तुम्हारे बाकी सारे एक्सपेंसेस दिस योर नो. लेकिन ना अभी आईसी ने क्या किया, मेरे ख्याल से स्टिक टू दैट. हमारा पहले एक सिंगल हेड था, सेलिंग ओवरहेड्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स. अभी आईसी क्या बोलता है, नहीं ऐसा मत करो. वो लोग क्या बोलता है, सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन को ना एक पहले कॉमन हेड के अंदर डालो. दैट कॉमन हेड इन दिस पर्टिकुलर केस विल बी नथिंग बट मार्केटिंग ओवरहेड्स. और मार्केटिंग ओवरहेड्स के अंदर दो इंटरनल हेड्स आ जाएंगे. कौन से बेटा, एक सेलिंग ओवरहेड्स और उसके बाद एक डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स. ठीक है, अभी सेलिंग ओवरहेड्स आई गेस यू ऑल नो इनफ एग्जांपल. ये चीजें वही हैं जो पहले भी थी. जो भी तुम्हारा सेल्स डिपार्टमेंट का खर्चा है इन सेलिंग द गुड्स, एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट, ऑल दोस पर्टिकुलर थिंग्स विल कम विद द कमीशन ऑफ द सेल्समैन, सेल्सवुमेन. आपका एक शोरूम है जहां से आप लोग का गुड्स वगैरह तो वो बिकता है, उसके रेंटल्स वगैरह होंगे, ऑल दोस थिंग्स विल कम ओवर हियर. तो अभी वो भी तो वो लिख ही देता हूं कि रेंट एंड डेप्रिसिएशन of all those things which are related to sales departments, ठीक है, all those things will come over here. एक advertisement cost आ सकता है. फिर उसके बाद suppose, now this is important, ये शायद आप लोगों को exams के अंदर तो वो पूछ भी ले. In this case suppose Flipkart है, okay. अभी Flipkart के लिए basically sales department will mean website, okay. तो website का जो cost होगा ना बेटा, वो सेलिंग ओवरहेड्स के अंदर ही आएगा. प्लीज उसको मैन्युफैक्चरिंग वगैरह किधर और मत डाल देना. व्हाई डू यू हैव अ वेबसाइट, व्हाई डू यू ट्राई टू इंप्रूव योर वेबसाइट, व्हाई डू यू ट्राई टू डेवलप योर वेबसाइट, ताकि योर सेल्स कैन इंक्रीज. सो इट विल बी पार्ट ऑफ योर सेलिंग ओवरहेड्स. रिमेंबर दिस पर्टिकुलर थिंग, ठीक है. फॉर अ ऑनलाइन कंपनी वेबसाइट इन दिस पर्टिकुलर केस विल बी अ सेलिंग एक्सपेंस, ठीक है. उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, मार्केट रिसर्च, ओके. ऑब्वियसली मार्केट रिसर्च इज ऑलवेज काइंड ऑफ अ सेलिंग कॉस्ट होनी, ताकि यू कम टू नो मोर अबाउट द कंज्यूमर, ठीक है. ये हो गया तुम्हारा सेलिंग ओवरहेड्स. अभी उसके बाद ऑब्वियसली तुम्हारा एक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ओवरहेड्स भी आना चाहिए, योर डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड्स. नाउ दिस एज आई हैव डिफाइंड बिफोर, इट इज अ कॉस्ट दैट इज इनकर्ड टू मेक द गुड्स रीच टू द फाइनल कस्टमर. तो एनी कॉस्ट इन रेफरेंस टू दैट शुड बी कमिंग ओवर हियर. एग्जाम्पल सपोज आपके ट्रक ड्राइवर्स हैं, उनका जो सैलरी वगैरह होगा, सो सैलरीज एंड वेजेस ऑफ दोज पर्टिकुलर गाइज हु आर एम्प्लॉयड फॉर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द वर्क, वो ट्रक ड्राइवर्स वगैरह वो लोग जो भी होंगे, ठीक है. उसके बाद तुम्हारा जो भी ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट वगैरह होगा, वो डीजल रिलेटेड कॉस्ट, बीच में शायद इंश्योरेंस वगैरह भी कॉस्ट वो हो सकता है. तो बेसिकली एनी कॉस्ट जो डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर आएगा, दैट पर्टिकुलर कॉस्ट विल बी कमिंग ओवर हियर, ठीक है. आगे यहां पर अगर सपोज खुद का वो व्हीकल है तो डेप्रिसिएशन आ जाएगा. अगर भाड़े पे तो वो लिया हुआ है तो हायरिंग चार्जेस आ जाएगा, ठीक है. तो हायरिंग चार्जेस या फिर डेप्रिसिएशन ऑफ दोज पर्टिकुलर व्हीकल्स विच आर देयर विच आर यूज फॉर द ट्रांसपोर्टेशन अप एंड सो ऑन. मेरे ख्याल से वो इंप्लाइड चीज है, वो बहुत नॉर्मल है, ठीक. अभी एक चीज दैट यू ऑल शुड रिमेंबर, दिस इज क्लियरिंग एंड फॉरवर्डिंग चार्जेस. आई गेस तुम लोगों को इतना तो वो मालूम होगा, वेन एवर यू विल एक्सपोर्ट द गुड्स नो, ओके, एट दैट टाइम आपको कुछ ना कुछ पे करना पड़ता है टू दोज एजेंट्स हु आर गोइंग टू बी डूइंग द एक्सपोर्ट वर्क फॉर यू. तो वो जो भी काम है बेटा, अल्टीमेटली ना वो डिस्ट्रीब्यूशन का ही काम है, विल बी कमिंग ओवर हियर, ठीक है. तो ये हो गए डिस्ट्रीब्यूशन. अभी एक लास्ट हेड जो आपको मार्केटिंग के अंदर तो वो बनाना है, दैट इज पैकिंग कॉस्ट, ठीक है. लेकिन पैकिंग कॉस्ट तो ऊपर भी आया था. लेकिन एक मिनट, जो ये वाला पैकिंग कॉस्ट था, मैंने तभी तुमको हाईलाइट करके क्या बोला था, बॉस दिस इज विच पर्टिकुलर कॉस्ट, पैकिंग, दिस इज प्राइमरी नेचर, एंड दिस पर्टिकुलर कॉस्ट ऑफ पैकिंग विल बी नथिंग बट सेकेंडरी इन नेचर. अभी सेकेंडरी नेचर का मतलब क्या होता है, सपोज फॉर अ स्मॉल एग्जाम्पल, जैम हम लोगों ने तो वो बना दिया, ठीक है. अभी उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट उसको करना था, तो हम लोगों ने सोचा उसको कार्टन्स वगैरह के अंदर तो वो डाल देंगे, ताकि द डिस्ट्रीब्यूशन वर्क इज फास्टर, ओके. So that is kind of a secondary packing. All those particular things will be coming over here. अभी ICA ने क्या किया कि बीच में those guys have written some words also. I'll read out those particular words. Packing charges that enables goods to be distributed to the sales stores. ठीक है. Informing the customer, promote and otherwise make the product marketable.
एंड रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनको. अभी इन्फॉर्म द कस्टमर का मतलब क्या है, जरा सोचो. जब फ्लिपकार्ट तुमको गुड्स डिलीवर करता है, तुमको एक एसएमएस आता है कि गुड्स हैव बीन डिलीवर्ड, सो वी आर इन्फॉर्मिंग द कस्टमर. ओके, तो याद रखना इन दैट पर्टिकुलर केस वो जो एसएमएस का कॉस्ट है फ्लिपकार्ट का बॉस, वो इस हेड के अंदर आएगा. ठीक है, आई नो इट इज नॉट अ पैकिंग कॉस्ट, आई नो दैट इट इज नॉट अ पैकिंग कॉस्ट, लेकिन पैकिंग करके डिलीवर कर दिया, उसके बाद एक मैसेज भेजा कि बॉस गुड्स हैव बीन डिलीवर्ड. सो देयर इज काइंड ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूशन इन पैकिंग कॉस्ट का, से काइंड ऑफ अ मिक्सचर. ओके, लेकिन आईसीए क्या बोलता है, ऐसी चीजों को आप पैकिंग कॉस्ट के अंदर ही डालो. ओके, सो सच थिंग्स विल बी कमिंग अंडर दिस पर्टिकुलर हेड. आप उन चीजों को पैकिंग कॉस्ट के अंदर डाल सकते हो. बीच में एक और एग्जांपल, सपोज यहां पर आप लोगों ने गुड सपोज कस्टम्स के अंदर भेजा. ठीक है, अभी कस्टम वालों ने वो बोला कि आप लोग उसको फिर से पैक करो विद द रूल्स दैट वी टेल यू. ओके, कि ऐसा ही कंटेनर होना चाहिए, ऐसा ही पैकिंग होना चाहिए, पैकिंग के ऊपर आपको वो लिखना पड़ेगा कि आप क्या एक्सपोर्ट कर रहे हो, उसका वेट क्या है. तो ऐसा भी जो कॉस्ट है, ओके, ऑब्वियसली विल बी फॉर्मिंग पार्ट ऑफ पैकिंग कॉस्ट ओनली. तो वहां पर मैंने एक और चीज वो लिखा है, दैट इज कॉस्ट ऑफ मेंडिंग और रिप्लेसिंग पैकिंग मटेरियल एट अ डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट. डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट मतलब आई वॉज एक्सपोर्टिंग द गुड्स, बीच में एक पॉइंट आया जहां पे गुड्स विल बी टेकन बाय द शिप नाउ. ओके, तो उसके लिए मेरे को पैकिंग चेंज करना पड़ा, दैट अगेन विल बी कमिंग एज पार्ट ऑफ योर सेकेंडरी पैकिंग ओनली. बस द मोमेंट यू डू दैट, दिस विल बी एज सच योर न्यू फॉर्मैट. ओके, एंड दिस विल बी नथिंग बट योर फाइनल कॉस्ट, एंड दैट फाइनल कॉस्ट विल बी नथिंग बट कॉस्ट ऑफ सेल्स. अगर आपको प्रॉफिट चाहिए, यू कैन एड प्रॉफिट एंड गेट सेल्स एज सच. ओके, दिस इज योर न्यू फॉर्मैट ऑफ कॉस्ट शीट. Now, all the authors, all the teachers who are watching this particular video, do remember that we are going to be adhering to this particular format till the time ICAI gives us any kind of changes in this particular cost sheet. Whether it is right or wrong, okay, this format has to be adhered from now. As I told, three notes that I would like to give, ताकि यू आर कंसेप्चुअली वेरी क्लियर एज सच कि फ्यूचर के अंदर क्या चेंजेस आ सकता है इन सच कॉस्ट शीट. आई एम गिविंग यू नाउ, तो लिखिए जरा प्लीज नोट वन राइट नाउ. राइट ऑन एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स रिलेटेड टू प्रोडक्शन. Dash. There is a separate head for such expenses. And as per ICA format, these will come below WIP but above finished goods. Next line pe likhna, these expenses in financial accounts and as per CS 9 should be forming part of production overheads. And therefore should be charged to WIP and finished goods. सब लोग मेरे को जरा बोलो, तुमको ये लास्ट लाइन वो समझा, शुड बी चार्ज टू WIP एंड फिनिश गुड्स. जरा सोचो, अगर ये वाला एक्सपेंस जो है, अगर हम लोग इसको इधर लिखता, मतलब फैक्ट्री ओवरहेड्स के साथ ही, तो बेटा वो इसके अंदर आ जाता. अगर इसके अंदर आता तो मतलब वो WIP को भी चार्ज होता और फिनिश गुड्स को भी चार्ज होता. लेकिन अभी जो हम लोगों ने किया है
उसको हम लोगों ने WIP के नीचे लिखा है, फिनिश गुड्स के ऊपर लिखा है, तो वो सिर्फ किसको चार्ज हो रहा है? सिर्फ फिनिश गुड्स को चार्ज हो रहा है, बल्कि वो WIP को भी चार्ज होना चाहिए था. ओके, ऑल्दो एज आई हैव टोल्ड यू विल डू वट एवर इज दिस पर्टिकुलर फॉर्मेट, सही है रॉन्ग है वी आर नॉट ट्राइंग टू डिस्कस दैट इन एग्जाम्स. इन एग्जाम्स एडमिनिस्ट्रेशन विच इज रिलेटेड टू प्रोडक्शन विल बी कमिंग ओवर हियर. अभी लिखो नोट टू. सेल ऑफ स्क्रैप, write on dash, this also should ideally be reduced before calculation of gross factory cost. Before calculation of gross factory cost. Full stop. This is in lines with our chapter of process costing also. This is kya main bola, this is in lines with our chapter of process costing also. Likho note 3. जनरल एडमिन, नेक्स्ट लाइन भी लिखो, ICAI's इंटरेस्ट एंड फाइनेंस ऑन नॉन इक्विटी फंड should form part of this. Comma, although CAS 11 is cost and accounting standards, cost accounting standards, although CAS 11 clarifies that admin does not include finance charges, interest and finance charges. Finance charges will include every type of cost which is associated with borrowing the money, taking the loan, might include loan ka processing charges, might include any other say amortization of discounts, aisa bhi ho sakta hai. So exactly ye wala format, sorry ye wala jo cheez hai, ye head yahan par aana hi nahi chahiye tha, lekin abhi un logon ne wo likha hua hai, so therefore any interest and finance cost will be coming over here. Okay, so be careful of that. Suppose aap logon ne debentures issue kiye 100 rupees ke 98 के ऊपर, ओके, तो 2 रुपए एक्चुअली तुम्हारा लॉस ही है. उसका अमोर्टाइजेशन, सपोज डिबेंचर्स विल बी से देयर विद यू फॉर 5 इयर्स, उसका अमोर्टाइजेशन भी एक्चुअली फाइनेंस चार्जेस ही होता है. वो वाला चीज सीएस 11 बोलता है कि आना ही नहीं चाहिए, वो एडमिन के अंदर नहीं आना चाहिए. ऑल्दो आईसी ने लिख दिया है कि आना चाहिए, आई एग्जैक्टली डोंट नो द रीजन एंड आई स्टिल थिंक दैट इट शुड नॉट बी कमिंग अपार्ट. ओके, नाउ दिस इज एंड ऑफ द इंटरप्रिटेशन ऑफ न्यू कॉस्ट शीट फ्रॉम आर साइड. I have done whatever is an exhaustive kind of study that is required for the cost sheet. In our next lecture, that is lecture number 2, this was lecture number 1, we all solve one question exactly as per the format, whatever I have taught you right now. Okay, so that lecture you will be getting after this on our playlist. Apart from that, again I repeat, ki till the time any notification comes from the institute. Actually, we were waiting, like, you know, that those guys will try to clarify these particular things further before the exams. Okay. So, in case they do not say anything further, because your exams will be after a few days from now. So, this will be your format. Okay. And try not to be giving your own notes, whatever I have given it to you. Institute,
से तुम लोग को पास होने का है, कुछ और लिख के मत आ जाना एज पर माई व्यू वगैरह. लेट माई व्यू रिमेन इन योर माइंड, ओके, फॉर योर लॉजिकल इंटरप्रिटेशन एज सच. ओके, सो दिस इज योर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ कॉस्ट शीट. इन आर नेक्स्ट लेक्चर वी विल बी डूइंग क्वेश्चन नंबर 1, जो आपके मॉक पेपर्स का भी एक पार्ट है, ओके, जो एडिशनल क्वेश्चंस हैं बाय द इंस्टीट्यूट दैट वी आर ट्राइंग टू सॉल्व एग्जैक्टली एज पर दिस पर्टिकुलर फॉर्मेट. इवन उसका जो आपका सम है, ओके, इन केस यू वॉन्ट टू डाउनलोड फ्रॉम ICA का वेबसाइट, इट इज देयर. वरना जो आप लोगों ने ऑलरेडी नोट्स हमारी वेबसाइट से तो वो डाउनलोड किए, मैंने उसका उसको पार्ट भी बनाया हुआ है. ओके, यू ऑल कैन प्रिंट फ्रॉम देयर. ओके, वंस यू हैव इट इन हैंड यू कैन स्टार्ट अवे विद लेक्चर नंबर 2. ओके गाइज, थैंक यू. Bye.